फ्रेंड्स, वेलकम टू सेहत ट्यूबर। फ्रेंड्स, जैसा कि हम जानते हैं सर्दी का मौसम आ गया है और सर्दी का मौसम अपने साथ लेकर आता है खांसी, जुकाम, सर्दी, कफ, यानी कि कॉमन कोल्ड, फ्लू, कफ। तो आज हम डिस्कस करेंगे सर्दी, खांसी और जुकाम का घरेलू उपचार, जो कि बहुत ही ज़्यादा कारगर है और 3 दिन के अंदर आपकी सर्दी, जुकाम, खांसी और गले खराब की प्रॉब्लम को बहुत हद तक ठीक कर देगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने क्या लेना है, हमने 2 गिलास फ्रेंड्स हमने लेना है पानी, और उसको हमने किसी भी बर्तन में डाल के गैस के ऊपर रख देना है, और उसमें हम डालेंगे 2 चम्मच जीरा, और उसको हम उबलने देंगे। देखिए दोस्तों, ये 2 चम्मच जीरा मैंने 2 गिलास पानी में डाल के उबाल रखा है। और इसके बाद दोस्तों हम लेंगे 5 से 6 तुलसी की पत्तियां। दोस्तों, तुलसी की पत्तियां हमको अच्छी तरह धोकर साफ कर लेनी है। उसके बाद ही इनको डालना है। आप चाहें तो इनको थोड़ा सा कूट कर भी डाल सकती हैं, इससे इसका जो एक्सट्रैक्ट है और ज़्यादा बाहर आ जाएगा। ये मैंने तुलसी की पत्तियां डाल दी हैं। तुलसी की पत्तियां डालने के बाद दोस्तों हम लेंगे 1 इंच अदरक। इसको हम छील कर कूट लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमने 1 इंच अदरक को धोकर छील कर ग्रेट कर लिया है, कूट लिया है इसको, और ये हमने डाल दिया अपने वो नुस्खे में। इसके बाद दोस्तों हम लेंगे 2 लौंग लेंगे। दोस्तों, ये हमने 2 लौंग ले लिए, इनको भी हम डाल देंगे, और उसके बाद इसको हम मध्यम आंच पर चलने देंगे जब तक कि ये जो पानी हमने लिया था 2 गिलास, ये कम होकर 1 गिलास नहीं रह जाता। तब तक दोस्तों हमको इसको उबालना है जब तक ये 1 गिलास नहीं रह जाता। लीजिए दोस्तों, ये हमारा जो है पानी लगभग आधा रह गया है, और अब हम इस पानी को छान लेंगे। ये काढ़ा बन गया है, अब हम इसको छानेंगे। ये लीजिए दोस्तों, हमने इसको छान लिया, और ये लगभग 1 गिलास के करीब होगा। जी हाँ दोस्तों, ये हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। अब हमने इसमें क्या करना है, इसमें हम इस काढ़े में हम डाल लेंगे 1 चुटकी हल्दी और 1 गिलास शहद। मेरा मतलब है 1 चम्मच शहद। अगर आप चाहें तो 2 चम्मच भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं बोलूँगा कि आप 1 ही चम्मच लीजिए। और इसके बाद मैं आपको इसको लेने का मैं तरीका बताऊँगा। इसको आपको खाना खाने के 45 मिनट के बाद लेना है, और इसका सेवन आपने, इस काढ़े का सेवन आपने दिन में 2 बार करना है, सुबह खाना खाने के बाद और रात को भी खाना खाने के बाद सोने से पहले। अगर आप दोस्तों इस नुस्खे का इस्तेमाल 3 दिन तक लगातार दिन में 2 बार करेंगे, तो आपकी जो खांसी, सर्दी, जुकाम, गला खराब, ये तीनों प्रॉब्लम्स 3 दिन में 80% से ज़्यादा ठीक हो जाएंगी। तो दोस्तों एक बार इस नुस्खे को ट्राई कीजिए, और कमेंट सेक्शन में मुझे फीडबैक दीजिए, और साथ ही साथ मुझे सजेशन दीजिए कि आने वाले समय में मैं आपके लिए किन टॉपिक्स पर वीडियोस लेकर आऊं। और साथ ही साथ दोस्तों मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और मुझे सपोर्ट कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ बहुत जल्दी ही।